हर्ष जी आपके लिए बहुत ही बेहतरीन शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। सावन के बूंदों में झलकती है उनकी तस्वीर, कि सावन की बूंदों में झलकती है उनकी तस्वीर, आज फिर भी बैठे हैं उन्हें पानी की चाहत में। हर्ष जी आज फिर भीग बैठे हैं आपको पाने की चाहत में। दिल के बाजार में दौलत नहीं देखी जाती हर्ष जी, प्यार अगर हो जाए तो सूरत नहीं देखी जाती। बहुत प्यार करते हैं आपसे।